तुम इतने थक क्यों गए हो? क्या अभी भी वह बोझ तुम पर से नहीं उठाया जा रहा है जो सालों से तुम्हारे सीने पर पड़ा हुआ है? हर सुबह की रोशनी तुमसे कहती है उठो, लेकिन तुम्हारी आत्मा कहती है थोड़ा और रुक जाऊं, थोड़ा और संभल जाऊं। मैं जानता हूं कि तुम जिंदा हो लेकिन जी नहीं रहे। तुम्हारा चेहरा मुस्कुरा रहा है लेकिन आंखें कुछ और ही बयान कर रही हैं। लोग कहते हैं कि सब ठीक लग रहा है, लेकिन तुम्हें तो यह भी याद नहीं कि आखिरी बार तुमने दिल से सुकून कब महसूस किया। हाँ, तुम्हारे अपने भी तुमसे पूछते हैं कि क्या हुआ, और तुम बस मुस्कान में सब कुछ छुपा देते हो। लेकिन मुझसे क्या छुपाओगे तुम? मैं तो वह भी सुनता हूं जो तुम कभी कह नहीं पाते। जिस मोहब्बत, जिस अपनापन, जिस चैन की तलाश में है दुनिया, वो मेरे पास है। तुमने हर दरवाजा खटखटाया सिवाय उस दरवाजे के जो हमेशा तुम्हारे लिए खुला था। मैं तुम्हारा रब हूं। मैंने तुम्हें तुम्हारी माँ के आंचल से भी ज्यादा हिफाजत दी है। तुम्हारे वो आंसू भी मैं समझता हूं जो कभी किसी ने पोंछे नहीं। तुम्हारे गुनाह बहुत है, तुम्हारी कमजोरियां, तुम्हारी गलतियां, तुम्हारा अंदरूनी तूफान, सब कुछ मुझसे छुपा नहीं है। लेकिन क्या तुम जानते हो कि मेरी रहमत तुम्हारे हर गुनाह से कहीं ज्यादा बड़ी है? तुम सोचते हो कि अब बहुत देर हो चुकी है, लेकिन मैं कहता हूं कि जब भी तुम लौटोगे वही वक्त सबसे बेहतर होता है। तुमने बहुत बार रोने की कोशिश की, लेकिन तुम्हारे आंसू भी रुक गए क्योंकि तुमने खुद को समझा लिया कि अब तुम्हें कोई नहीं सुनता। लेकिन मैं सुनता हूं हर उस रात की खामोशी को भी, जब तुम चुपचाप छत की तरफ देखते रहते हो, जवाब की उम्मीद में। तुम्हारा रब आज भी वही है जो तुम्हें उस वक्त भी देख रहा था जब तुम सबकी निगाहों से ओझल थे, जो तुमसे उस वक्त भी मोहब्बत करता रहा जब तुमने खुद से नफरत करना शुरू कर दिया। तो बस रुक जाओ, भाग मत। इस बार मेरी तरफ एक लम्हे के लिए दिल खोल दो। मैं तुमसे कुछ छीनना नहीं चाहता, मैं तुम्हें लौटाना चाहता हूं वो सुकून, वो रूहानी चैन जो सिर्फ मेरी याद में है। मैंने तुम्हें दुनिया में सिर्फ कामयाबी के लिए नहीं, पहचान के लिए नहीं, इज्जत और शोहरत के लिए नहीं भेजा। मैंने तुम्हें अपने नाम की पहचान के लिए भेजा है। हर वो हालत जिसमें तुम गिरते हो, दरअसल वही हालात तुम्हें संभालने के लिए आते हैं। तुम सब कुछ सोच लेते हो लेकिन मुझे नहीं बुलाते। सबके सामने अपना दर्द बांटते हो मगर मेरे सामने खामोश रहते हो, जबकि मैं तो वही हूं जो बिना कहे भी जानता हूं। तुम्हारी रातें जागती है किसी की याद में, पर क्या तुमने कभी मेरी याद में भी आंखें नम की है? क्या तुमने कभी सिर्फ इस एहसास से सुकून लिया है कि मेरा रब मुझे देख रहा है? दुनिया तुम्हें तब। For the first time since entering the Whispering Woods, Percival felt a glimmer of hope. He had passed the first test, though he knew there were more to come. The Witch of Avalon would not reveal her secrets so easily. But with each step he took, the weight of his purpose grew lighter. He pressed on, the trees parting as if acknowledging his victory. The whispers now spoke in softer tones, no longer of doubt, but of the future, of destiny, of the king who awaited his return. And so, with the forest behind him, Percival ventured deeper into Avalon, his heart strengthened by the knowledge that he had overcome the first trial. The witch was waiting. Percival stepped out of the Whispering Woods and into a clearing bathed in an ethereal light. The sky above was a swirling canvas of violet and gold, neither night nor day, as if Avalon itself existed outside the boundaries of time. Ahead of him, rising from the mist like a forgotten memory, was a great stone tower. Its spiraled peak seemed, आते हो तो वह सुकून मैं तुम्हें देता हूं जो पूरी दुनिया मिलकर भी नहीं दे सकती। क्या तुमने कभी गौर किया है कि तुम क्यों गिरते हो? ताकि तुम्हें एहसास हो कि चलने की ताकत तुम्हारे पास नहीं थी, वह तो मैंने दी थी। तुम्हारे सारे इरादे, सारे प्लान अगर टूट रहे हैं तो इसका मतलब है कि तुम्हारा रब तुमसे बेहतर सोच रहा है। तुम्हारा जिस काम में दिल नहीं लग रहा वो इसीलिए क्योंकि वह तुम्हारा रास्ता नहीं है। मैं तुम्हें रोक रहा हूं, संभाल रहा हूं, पर तुम हर बार शिकायत करते हो, शुक्र नहीं। कभी तुमने सुबह की उस खामोशी में मुझे याद किया है? कभी तन्हा होकर सिर्फ मेरा नाम लिया है, बगैर किसी दुआ,
बगैर किसी मांग के? मैं तुमसे तुम्हारा सब कुछ नहीं चाहता। मैं तुमसे सिर्फ यही चाहता हूं कि मुझे अपना रब मान लो। तुम जिसे तौबा समझते हो वो दरअसल एक नया जन्म है तुम्हारे लिए। हर बार जब तुम टूट कर रोते हो, मैं फरिश्तों से कहता हूं, देखो मेरा बंदा लौट आया है। और फिर मैं तुम्हारे लिए वो रास्ते खोलता हूं जो तुम्हें कभी दिखते भी नहीं थे। तुम्हारा सब्र तुम्हारी सबसे बड़ी दौलत है। I left to save Camelot, Percival said, though his voice faltered under the weight of doubt. Excalibur's power is fading. Without it, our kingdom will fall. Arthur's eyes narrowed, his grip tightening on the sword. Or is it you who seeks power, Percival? Is it glory you crave? To be remembered as the knight who unlocked Excalibur's full potential? You speak of duty, but are you not chasing your own ambitions? Diami Cross 67@kaishim.com पहुंचती है। मैं जानता हूं कि तू किससे क्या चाहता है, लेकिन क्या तू जानता है कि मैं तुझसे क्या चाहता हूं? मैं तुझसे वह दिल चाहता हूं जो टूटने के बाद भी मेरे नाम पर धड़कता है। मैं तुझसे वह आंसू चाहता हूं जो किसी शिकायत में नहीं, सिर्फ मोहब्बत में बहते हैं। दुनिया तुझे कहती है कि तू अकेला है, लेकिन मैं तुझसे कहता हूं कि मैं तेरे साथ हूं हर उस लम्हे में जब तू खुद को सबसे दूर समझता है। मैं तुझसे सबसे ज्यादा करीब होता हूं। तू जब चुप होता है, मैं तेरी खामोशी में भी बातें सुनता हूं। तू जब हार मान लेता है, मैं तुझे थाम लेता हूं। और जब तू खुद से नफरत करने लगता है, मैं तुझे अपनी रहमत की याद दिलाता हूं। तेरी सोच से कहीं ज्यादा मैं तुझसे मोहब्बत करता हूं। तू गुनहगार है, हाँ, लेकिन मैं रहम वाला हूं, और ये रहम तेरे हर गुनाह से बड़ा है। हर बार जब तू तौबा करता है, तेरा अतीत मेरी रहमत के दरिया में डूब जाता है और तेरा आज नया हो जाता है। मैं पुराने पन्ने नहीं पलटता, मैं नई कहानी शुरू करता हूं, बशर्ते कि तू सच्चे दिल से मेरे पास लौट आए। तू सोचता है कि तेरे पास कुछ नहीं बचा, मगर तुझे क्या पता, मैंने जब तुझे तन्हा किया तो इसलिए कि मैं तुझसे अकेले में मिलना चाहता था। लोग तुझे छोड़ सकते हैं, राहें बंद हो सकती हैं, मगर मेरी रहमत का एक दरवाजा हमेशा खुला रहता है, सिर्फ तेरे लिए। तू बस एक बार सजदे में आकर कह दे, यार अब मैं थक गया हूं, तो देख मैं कैसे तुझ पर अपनी रहमत की चादर फैला देता हूं। तेरी रूह कांप उठेगी उस सुकून से जो मैं अपनी नजदीकी से देता हूं। तू जिसे इम्तिहान समझ रहा है, शायद वो मेरा तरीका है तुझे बाकी दुनिया से काट कर सिर्फ अपने से जोड़ने का। तेरे सीने में जो बोझ है, मैं उसे जानता हूं। जिस गम को तू किसी से कह नहीं पाता, वो हर गम मेरी किताब में लिखा हुआ है। तेरी हर रात जो आंखों में भीग जाती है, वो मेरी रहमत के समंदर में दर्ज है। तू सोचता है मुझे क्यों, और मैं कहता हूं तुझ में ही क्यों नहीं। जिस रूह को मैंने अपना कहा है, क्या उसे संवारने का हक मेरा नहीं? तू टूटता है क्योंकि मैं चाहता हूं कि तू नरम हो जाए। तू बिखरता है क्योंकि मैं चाहता हूं कि तू अब उन चीजों से अलग हो जाए जो तुझे मुझसे दूर कर रही थी। मैं तेरे वजूद से वह सब मिटा रहा हूं जो मेरी मोहब्बत को तेरे दिल तक पहुंचने नहीं दे रहा था। तेरी आंखें थकी हुई है, तेरा दिल सुना पड़ा है, मगर मैं वही हूं जो खामोश दिलों में भी अपना नाम रख देता हूं। मैंने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में सुकून दिया, मूसा अलैहिस्सलाम को समंदर में रास्ता दिया, यूनुस अलैहिस्सलाम को अंधेरे में भी अपनी रोशनी दी, तो तुझे क्यों छोड़ दूं? तेरे अंधेरे में मैं हूं, तेरे डर में मैं हूं, तेरे गिरने में भी मैं हूं, क्योंकि मैं तुझे उठाने के लिए ही गिरने देता हूं। हर उस दिन जब तू कहता है मुझसे नहीं होगा, मैं कहता हूं मेरे साथ तो होगा। तेरी कमजोरी मेरी ताकत का दरवाजा है, तेरी हार मेरी मदद की पहली सीढ़ी है। क्या तू जानता है कि जब तू अपने आप को सबसे छोटा समझता है, उसी वक्त मैं तुझे अपने सबसे करीबी बंदों में गिनता हूं? क्योंकि मेरी नजरों में वो बड़ा नहीं जो दुनिया का मालिक है, बड़ा वो है जो मेरी बारागाह में झुकना जानता है, बिना शर्त बिना सवाल। तेरे अंदर जो खालीपन है, वो सिर्फ मेरी याद से भर सकता है। और मैं वादा करता हूं, तू जैसे ही मेरी तरफ एक कदम बढ़ाएगा, मैं तुझ तक रहमतों का समंदर लेकर आऊंगा। तूने बहुत कुछ खोया है, लेकिन मैंने तुझे अब तक बचा कर रखा है, क्योंकि मेरा इरादा तुझसे कुछ बड़ा करवाने का है। तेरे आंसू गिरे, लेकिन जमीन पर नहीं। तेरे हर आंसू को मैंने अपने तख्त के करीब संभाल कर रखा है, क्योंकि मैं जानता हूं
ये आंसू गवाही देंगे उस दिन जब तुझे लगेगा कि तेरी दुआ कबूल नहीं हुई थी। तेरा इंतजार जाया नहीं जाएगा, तेरी रातें गुमनाम नहीं रहेंगी। मैं वो रब हूं जो अपने बंदे की हर सांस को देखता है, हर धड़कन को सुनता है। और जब तुझे लगेगा कि अब कुछ नहीं बचा, तभी मैं अपने खजानों का दरवाजा खोल दूंगा, बिना हिसाब, बिना तर्क। तू मेरी तरफ देख, बस एक बार। वो एक नजर तेरे मुकद्दर को बदल सकती है। तू कहे या रब, तो मैं कह दूं लब्बैक ए मेरे बंदे। तू सोचता है कि तुझसे कुछ छीन गया, लेकिन क्या तूने कभी सोचा कि वो छीन कर मैंने तुझे किसी बहुत बड़े नुकसान से बचा लिया? जिसे तूने खोया कहा, वो दरअसल मैंने हटाया, क्योंकि मैं देख सकता हूं वो भी जो तू कभी नहीं देख पाएगा। तूने लोगों से उम्मीदें लगाई, तूने चाहा कि कोई तुझे समझे, कोई तुझे थाम ले। मगर जब सबने मुंह फेर लिया, तो क्या वो मेरी तरफ लौटने का वक्त नहीं था? मैं जानता हूं तेरी हिम्मत अब जवाब दे रही है, लेकिन हिम्मत तू अपनी नहीं, मेरी रख। तेरा दिल छोटा पड़ गया है, मगर मेरी रहमतें कभी छोटी नहीं होती। जब तू कहता है मुझे समझ नहीं आ रहा, मैं कहता हूं मुझे तो सब मालूम है। जब तू कहता है अब कोई रास्ता नहीं, मैं कहता हूं मैं खुद रास्ता बना देता हूं तेरे लिए। जो बंद दरवाजे थे वो मैंने जानबूझकर बंद किए, क्योंकि तू अक्सर उन्हीं रास्तों की जिद करता है जो तुझे अंधेरे की तरफ ले जाते हैं। तू अब तक इस सोच में है कि तेरी कद्र किसी ने नहीं की, लेकिन क्या तू यह भूल गया कि मैं अल्लाह हूं,